गुड इवनिंग फ्रेंड्स, इट्स द 32nd पार्ट ऑफ द एल टी लेक्चर सीरीज इन विच वी विल डिस्कस क्लास 10th NCERT इंग्लिश इन विच वी हैव टू बुक्स, फर्स्ट फ्लाइट एंड फुटप्रिंट्स विदाउट फीट. सो इन दिस एट फर्स्ट वी वुड लाइक टू डिस्कस फुटप्रिंट्स विदाउट फीट इन विच वी हैव गिवन 10 चैप्टर्स यू कैन सी हियर. And after that, I will provide you character sketches of each and every chapter, and we will try to provide a theme as well. So let's get started. First chapter, we have here a tramp of surgery. First chapter, you can see here a tramp of surgery. It has been written by James Herriot. Means James Herriot is the writer and narrator as well. Here. We have three characters in this chapter. Tricky, a dog, and Mrs. Pemphrey, owner of the dog, and James Herriot. Second chapter, the thief's story. The writer of this chapter, thief's story, you know, Ruskin Bond. He has also written Our Trees Still Grow in Dara. Next, The Midnight Visitor. It has been written by Robert Arthur. Next chapter we have after Midnight Visitor, A Question of Trust. It has been written by Victor Canning, the writer of A Question of Trust, Victor Canning. In which we have two characters mainly, Hari Singh and Anil. Next chapter, Footprints Without Feet, H.G. Wells is the writer of this chapter, and based on this chapter, the title of the book, we can say Footprints Without Feet is the second book. It's the book related to supplementary reader, in which there is a scientist named Griffin. Next chapter, The Making of a Scientist. It has been written by Robert W. Peterson. Next chapter, The Necklace, Guy de Maupassant. Next, The Hack Driver. It has been written by Sinclair Lewis. Sinclair Lewis is an American writer or playwright who got Nobel Prize in 1930. He was the first writer of USA, we can say, who got the Nobel Prize in 1930. Next chapter, The Hack Driver. Sorry, we have already discussed. Next chapter, The Bhooli. The writer of this chapter, K. Abbas. 10th chapter, we have given here The Book That Saved the Earth. The writer of this book, Claire Boyko. In which we have given rhyme. It is based on the book nursery rhyme, Humpty Dumpty sat on a wall, Humpty Dumpty had a great fall. Humpty Dumpty sat on a wall, Humpty Dumpty had a great fall. All the king's horses and all the king's men could not put Humpty Dumpty together again. तो किस पे based है? Nursery rhyme पे, जिसको जो Martian, जो मंगल ग्रह के जो लोग होते हैं वो उसको क्या समझ बैठते हैं उस बुक को, सैंडविच. इसके बारे में डिस्कस करेंगे अभी हम नीचे. नाउ वी हैव गिवन कैरेक्टर लिस्ट. और ट्रिम्प ऑफ सर्जरी और ट्रिम्प ऑफ लाइफ, इसी पे बेस्ड पी बी सैली की आपने देखी होगी ऑटोबायोग्राफी है, मे बी आप देखना उसको. और ट्रिम्प ऑफ लाइफ करके, ठीक है, यहाँ पर सर्जरी करके हमें दिया है. सो इसमें जो डॉग है ट्रिकी है, ट्रिकी सेकंड वन इज करेक्ट स्पेलिंग, ट्रिकी द डॉग. सेकंड, मिसेस पेम्परी ऑनर ऑफ द डॉग, एंड जेम्स हैरिट, डॉक्टर जेम्स हैरिट वेटरिनरी सर्जन होते हैं जेम्स हैरिट. और जो डॉग होता है वो मल न्यूट्रिशन का शिकार हो जाता है. ट्रिकी हैड सफर्ड फ्रॉम मल न्यूट्रिशन. उसके बाद उसके इलाज के लिए उसकी जो ऑनर होती है वो ले जाती है, तो उसका इलाज चलता है. बाद में जितनी चीज़ें उसके लिए जो खुराक के रूप में, डोज के रूप में दी जाती हैं, ब्रांडी और जो
डोजन एग्स हैं वो क्या करते हैं, हैरिट और जो उसके कलीग्स हैं वो अपना खा जाते हैं, और जो कि जो इसकी ऑनर होती है वो किसके लिए भेजती है, अपने डॉग के लिए. सो द थीम ऑफ द चैप्टर द ब्लाइंड लव फॉर द ऑनर द ब्लाइंड लव फॉर द वन हुम वी लव द मोस्ट. ब्लाइंड लव उसका किसके लिए, जिसको हम बहुत ज़्यादा क्या करते हैं, प्रेम करते हैं उसके लिए ब्लाइंड लव. ठीक है, यहाँ पे ऑनर किसको करता है इस टाइप ब्लाइंड लव, अपने डॉग ट्रेकी को. ठीक है, नेक्स्ट चैप्टर द थीप्स स्टोरी इन विच आई हैड ऑलरेडी टोल्ड देयर आर टू कैरेक्टर्स अनिल, काइंड सिंपल एंड इजी गोइंग यंग मैन, हरी सिंह 15 ईयर्स ओल्ड बॉय हु वॉज एन एक्सपीरियंसड एंड सक्सेसफुल थीप. तो चोरी करता है ये. अब इसकी जो थीम है वो किस पे बेस्ड है, द थीम ऑफ दिस चैप्टर इज बेस्ड ऑन द ह्यूमन वैल्यूज एंड रिलेशनशिप आर इम्पोर्टेंट इन लाइफ एंड सच वैल्यूज कैन चेंज अ पर्सन टू. तो इस प्रकार की जो वैल्यूज हैं वो इंसान को भी परिवर्तित कर सकती हैं. जैसे हरि सिंह चोर था ना, तो उसका जो फ्रेंड होता है अनिल, तो उसकी जो ह्यूमन वैल्यूज हैं उस और जो उसका उसके साथ रिलेशनशिप था, जो संबंध थे, तो उसने हरि सिंह को भी चेंज कर दिया था. तो तब जाके ये थीम यहाँ पे दी है. ज़्यादा चैप्टर यहाँ पे डिस्कस नहीं कर पाएंगे, आप लोगों ने पढ़ाए भी होंगे अगर आपने प्राइवेट स्कूल में या गवर्नमेंट स्कूल में टीचिंग की हो तो. एनसीईआरटी की बुक्स हैं, बहुत ही मज़ेदार कहानियाँ हैं एक से बढ़कर एक. नेक्स्ट चैप्टर द मिडनाइट विजिटर वी हैव गिवन, देयर आर टू सीक्रेट एजेंट्स इन दिस चैप्टर, मैक्स एंड ऑजेवल. मैक्स सीक्रेट एजेंट, राइवल एंड एनिमी ऑफ ऑजेवल. ऑजेवल कौन है, अ डिफरेंट काइंड ऑफ सीक्रेट एजेंट, फॉलर और डे ड्रीमर, दिन में सपने देखने वाला बोल सकते हैं, अ यंग एंड रोमांटिक राइटर भी है. नेक्स्ट चैप्टर वी हैव क्वेश्चन ऑफ ट्रस्ट, विश्वास का सवाल हुआ. ठीक, होरिस डेनवी अबाउट 50 ईयर्स ओल्ड एंड अनमैरिड, ही हैड अ पैशन फॉर बाइंग रेयर एंड एक्सपेंसिव, मीन्स ही वॉज फॉन्ड ऑफ बाइंग रेयर एंड एक्सपेंसिव बुक, महंगी महंगी किताबें खरीदने का इसको शौक था. नेक्स्ट चैप्टर, और यहाँ पे कैरेक्टर्स इसके अलावा कैरेक्टर्स दिए हमें होरिस डेनबी एंड द सेकेंड कैरेक्टर द लेडी इन रेड. नेक्स्ट चैप्टर फुटप्रिंट्स विदाउट फीट, बेस्ड ऑन दिस चैप्टर वी हैव ऑल्सो गिवन द नेम ऑफ बुक, फुटप्रिंट्स विदाउट फीट, यानी कि फुटप्रिंट्स जो पदचिन्ह होते हैं बिना पैरों के, तो इनविजिबल हो जाता है यहाँ पे. हाउ डिड इनविजिबल मैन फर्स्ट बिकम विजिबल, इस टाइप से भी क्वेश्चंस थे, अभी भी याद हैं. तो ग्रिफिन वाज एन एक्स्ट्राऑर्डिनरी एंड ब्रिलियंट साइंटिस्ट. तो ये प्रैक्टिकल करते हैं, ये इनविजिबल हो जाते हैं. ठीक है, तो इनको तभी देख पाते हैं जब ये कोट और बूट पहन के चलते हैं, नहीं तो इनको पकड़ना मुश्किल हो जाता है. तो यहाँ पे सेकंड कैरेक्टर हैं फर्स्ट ग्रिफिन, सेकंड मिसेज हॉल, द लैंडलॉर्ड्स वाइफ एट द लोकल इन इन एपिंग, थर्ड कैरेक्टर जेफर्स, ही इज़ द विलेज कॉन्स्टेबल. नेक्स्ट चैप्टर यहाँ पे है सिक्स्थ चैप्टर द मेकिंग ऑफ अ साइंटिस्ट, इसमें बटरफ्लाइज के बारे में इससे रिलेटेड चैप्टर है, जिसमें कि टू बटरफ्लाइज होती हैं, वाइसरॉय और मोनार्क बटरफ्लाइज, तो उन पे टैग लगाने के काम करते हैं रिचर्ड एच एब्राइट करके, रिचर्ड एच एब्राइट कैरेक्टर, एंड सेकंड कैरेक्टर रिचर्ड एच एब्राइट्स मदर, थर्ड डॉक्टर अर्कहार्ट, फोर्थ रिचर्ड अ वेयरर. फोर कैरेक्टर्स वी हैव गिवन इन दिस चैप्टर, तो वाइसरॉय और मोनार्क बटरफ्लाई से रिलेटेड है. तो इसमें एक जर्नी दिखाई गई है कि कैसे एक साइंटिस्ट बनते हैं, कौन जो एब्राइट हैं. ठीक है, इनकी माताजी इनको बहुत हेल्प करती हैं, इनके लिए बुक्स भी खरीद के लाती हैं. नेक्स्ट चैप्टर वी हैव गिवन चैप्टर नंबर सेवन्थ, द नेकलेस. नेकलेस करके मैम लोइजल मटिल्डा से रिलेटेड है, पार्टी में जाती हैं एक बॉल में, उसी अपनी फ्रेंड से नेकलेस लेती हैं ये उधार, तो वो नेकलेस बाद में पता चलता है कि नेकलेस तो खो गया होता है, लेकिन वो भी डुप्लीकेट होता है. तो यहाँ पे इसकी जो थीम है ये देखिए, टू बी सेटिस्फाइड विद अ
व्हाट वन हैज, उसी में सेटिस्फाइड होना कहने का मतलब जो किसी के पास है सबसे बड़ी बात है। दी नेकलेस मैटिल्डा लोइजेल करके है, अ राउंड एंड डायनेमिक करेक्टर वी हैव रिटन हियर। मैटिल्डा लोइजेल द प्रोटेगनिस्ट ऑफ द स्टोरी, प्रोटेगनिस्ट भी है स्टोरी की। मॉन्सियोर लोइजेल मैटिल्डाज हस्बैंड, और मैडम फॉरेस्ट मैटिल्डाज वेल्दी फ्रेंड, धनी मित्र इनके जिनसे ये नेकलेस लेती हैं। तो नेक्स्ट चैप्टर यहाँ पे है द हैक ड्राइवर, लुटकिन से रिलेटेड है। ओलिवर लुटकिन इज अ क्रूक हु लिव्स इन द कंट्री टाउन ऑफ न्यू मुलियन, और इसके अतिरिक्त लॉयर होता है हु कम्स टू सर्व अ समन। किसको देने के लिए समन? ओलिवर लुटकिन को। और ओलिवर लुटकिन क्या होता है? ओलिवर लुटकिन वॉज डिस्गाइज एज बिल मंगूसन द हैक ड्राइवर। अब जब ये समन लेके उनके पास जाते हैं लॉयर, जब इनके ऑनर भेजते हैं इनको लॉयर को, जब समन देने के लिए किसको, यानी कि जो हैक ड्राइवर है यहाँ पे लुटकिन, तो लुटकिन क्या करते हैं वहाँ पे बिल मंगूसन बन के पूरा घुमाते भी हैं इधर उधर, इनको बोलते हैं कि अभी उन्होंने वहाँ देखा था बार्बर की शॉप पे देखा था उसको कभी कहीं। बाद में फिर जब पहली बार में इनको नहीं मिल पाता, दूसरी बार फिर जाते हैं तो फिर किसी एक आदमी को भेजते हैं जो लुटकिन को पहचानता है। तो बाद में दूसरी बार जब जैसे ही जाते हैं तो पहचान लेते हैं, पता चल जाता है कि जो पहली बार में जो ड्राइवर घुमा रहा था इधर उधर, जो लुटकिन को ढूंढने में इनकी मदद कर रहा था, वही हैक ड्राइवर था, वही लुटकिन था। तो इससे रिलेटेड चैप्टर है। और नेक्स्ट चैप्टर भोली से रिलेटेड है। थॉट टू बी अ सिंपलटन, हेड पॉक मार्क्स ओवर द बॉडी, और थोड़ा सा क्या करती है, बोलने में भी लड़खड़ाना बोलते हैं, बोल नहीं पाती है, तुतलाना हकलाना बोलते हैं जो। रामलाल फादर ऑफ सेवन चिल्ड्रन वरीड अबाउट भोली, नीदर गुड लुकिंग नॉर इंटेलिजेंट। वी हैव गिवन योर फ्रेंड्स, ये देखो नीदर गुड और नीदर गुड लुकिंग नॉर इंटेलिजेंट, नीदर नॉर, ये ईदर और आपको पता होंगे ये क्या है, कोरिलेटिव कंजक्शन होते हैं, नीदर के साथ नॉर लगता है, ईदर और नॉट ओनली बट ऑल्सो, इस टाइप के हमने इससे रिलेटेड वीडियोज़ बना रखी हैं यूट्यूब पे। आप जा प्ले लिस्ट में जा सकते हैं जहाँ पे आपको ग्रामर से रिलेटेड वीडियोज़ मिल जाएंगी, तो आप उनको वॉच कर लीजिएगा, वो आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद रहेंगी, स्पेशली उत्तराखंड लेक्चरर के लिए अगर आप ग्रामर की प्रिपरेशन करना चाहते हैं। और LT लेक्चरर से हमारी चल रही है ऑलरेडी, आप उनको स्पीड बढ़ा के देख सकते हैं, अगर आपको लगता है कि स्पीड स्लो है तो प्लेबैक स्पीड आप उसमें जाके, तो वहाँ पे आप स्पीड जो आपको पसंद आती है उस हिसाब से आप उसकी स्पीड कर सकते हैं। 10th चैप्टर द बुक दैट सेव्ड द अर्थ, थिंक टैंक, इसमें करेक्टर यानी कि थिंक टैंक होती है, विशिष्ट जो विशेषज्ञों की एक टोली बोल सकते हैं, नूडल ओमेगा ETC, दे आर मार्शियन लिविंग बींग, क्या है मार्शियन लिविंग बींग, मार्शियन में मंगल ग्रह के, एंड द टाइम सेट ऑफ द प्ले इज द 20th century। अब जो टाइम होता है उस प्ले का वो कौन सी सेंचुरी पे बेस्ड होता है, 20th century पे। ऑल द करेक्टर्स रीच टू अ लाइब्रेरी ऑन अर्थ, पृथ्वी पे जब वे पहुँचते हैं तो एक लाइब्रेरी पे पहुँचते हैं वहाँ पे, एंड मिस इंटरप्रेट द बुक विद सैंडविच। अब उस बुक को क्या समझ बैठते हैं, सैंडविच समझ बैठते हैं, ठीक, उससे रिलेटेड है। इसी पे मैंने अभी आपको एक नर्सरी राइम भी बताई थी, हम्प्टी डम्प्टी हैड अ ग्रेट फॉल, हम्प्टी डम्प्टी सैट ऑन अ वॉल, हम्प्टी डम्प्टी हैड अ ग्रेट फॉल, ऑल द किंग्स हॉर्सेस एंड ऑल द किंग्स मैन कुड नॉट पुट हम्प्टी डम्प्टी टुगेदर, हम्प्टी डम्प्टी को बाद में नहीं कर पाते, हम्प्टी डम्प्टी को क्या सैट ऑन अ वॉल, दीवार पे बैठे थे तो उनको बहुत दुख था, कहने का मतलब है ग्रेट फॉल, और जितने किंग के घोड़े और जो आदमी थे वो दोबारा फिर से हम्प्टी डम्प्टी को एक नहीं कर पाए, ठीक है। यहाँ पे सेकंड बुक हमारी जो है, फर्स्ट बुक बोलेंगे इसको, फर्स्ट फ्लाइट करके, ये भी चैप्टर से रिलेटेड है, फर्स्ट फ्लाइट यंग सीगल से रिलेटेड है चैप्टर, अभी आपको यहाँ मिलेगा आगे। तो फर्स्ट चैप्टर वी हैव गिवन अ लेटर टू गॉड, GL फ्यूंटेस ने लिखा है, दिस स्टोरी इज रिलेटेड टू अ फार्मर नेम्स लैंचो, फार्मर पे बेस्ड है लैंचो पे, who wrote a letter to God in which he demanded 100 pesos, but postmaster and his colleagues collected
बोल सकते हैं ट्राई टू कलेक्ट, बट दे वर एबल टू कलेक्ट ओनली 70 पेंसिल्स एंड दे सेंट दैट मनी टू लेंचो बाय एड्रेसिंग ऑन द एनवेलप गॉड. किसका एड्रेस लिखा उन्होंने? गॉड, यानी कि गॉड को ही इन्होंने लेटर लिखा था लेंचो ने. बिकॉज लेंचो हैड ग्रेट फेथ इन गॉड, दैट्स वाई दे डिडंट वॉन्ट टू शेक द फेथ ऑफ लेंचो ऑन गॉड. जो गॉड पर उनका विश्वास था उसको हिलने डुलने नहीं देना चाहते थे, यानी कि भगवान पे उसका विश्वास जो है उसको बनाए रखना चाहते थे. दैट्स वाई दे सेंड मनी. तो फसल नष्ट हो जाती है, सबसे मेन पॉइंट यही है, जो क्रॉप है इसकी वो नष्ट हो जाती है. इसमें पहले तो जब बारिश होती है तो खुश हो जाता है, छोटी जो बारिश की बूंदें हैं रेन ड्रॉप्स को फाइव ये सिक्कों से उनकी तुलना करने लग जाता है. बाद में क्या होता है, वो रेन जो है हेल स्टोन में चेंज हो जाती है और इसकी फसल नष्ट हो जाती है. तो इसको देखते हुए लेटर लिखता है भगवान को कि साल भर मैं और मेरी फैमिली भूखी रह जाएगी करके. सेकंड चैप्टर है यहाँ पे लॉन्ग वॉक टू फ्रीडम बाय नेल्सन लेह लाला मंडेला. मंडेला पे बेस्ड है. यहाँ पे ब्लैक्स पे जो जितने भी अत्याचार होते हैं साउथ अफ्रीका में उससे रिलेटेड ये चैप्टर है. यहाँ पे बात करें तो अपार्टहेड करके एक वर्ड आता है, अपार्टहेड भी बोल सकते हैं अगर जोड़ के बोलेंगे तो, आप ए पी आर टी एच ई आई डी अपार्टहेड. ये क्या होता है, इज अ पॉलिटिकल सिस्टम. एक पॉलिटिकल सिस्टम होता है जिसके द्वारा क्या लोगों को सेपरेट किया जाता है. दियर रेस पॉलिटिकल सिस्टम बाय विच पीपल आर सेपरेटेड अकॉर्डिंग टू दियर रेसेज, यानी कि उनकी रेसेज के अनुसार उनको सेपरेट कर दिया जाता है. तो उसी को अपार्टहाइड बोलते हैं आप. यहाँ पे टू नेशनल एंथम्स गाए जाते हैं, वो किसके लिए, यूनिटी को दर्शाए जाने के लिए लास्ट में, क्योंकि जो है इससे पहले यहाँ पे ब्लैक्स के साथ बहुत ज़्यादा अत्याचार हुआ करते थे. तो फिर बाद में ये बनते हैं क्या, प्रेसिडेंट बनते हैं कौन, नेल्सन मंडेला. उससे रिलेटेड यहाँ पे चैप्टर है, तो करेज पे बेस्ड है ये भी. नेक्स्ट चैप्टर टू स्टोरीज अबाउट फ्लाइंग. वी हैड ऑलरेडी टोल्ड यू हिज फर्स्ट फ्लाइट इज रिलेटेड टू यंग सीगल. इसमें जो यंग सीगल होता है वो फ्लाइट करने से डरता है, उड़ान भरने से. तो कहने का मतलब है उससे रिलेटेड यहाँ पे ये भी करेज पे बेस्ड ही स्टोरी है, साहस पे. पहले स्टार्टिंग में वो नहीं उड़ पाता है, जब बाद में उसके पेरेंट्स और उसके जो भाई बहन होते हैं वो छोड़ के चले जाते हैं. तो बाद में जब उसको भूख लगती है तो कुछ ऐसा वेट कुछ लालच देते हैं उसको. तो अब वो इतनी ऐसी कंडीशन में होता है कि वो बहुत भूखा प्यासा होता है, तो उसके लिए ज़रूरी हो जाता है. अगर वो उड़ता है तब भी बोल सकते हैं तब भी उसको खतरा ही है, अगर नहीं उड़ता है तब भी खतरा ही है, क्योंकि भूखा भी मर जाएगा. तो इसलिए वो उड़ने की कोशिश करता है. तो और जैसे ही पंख फड़फड़ाने लगता है तो एकदम से उड़ना सीख जाता है. तो उसी पे बेस्ड है, यंग सीगल पे बेस्ड है. आप ज़्यादा इसको पढ़ सकते हैं. सेकंड ब्लैक एरोप्लेन बाय फेडरिक. ये जो हिज फर्स्ट फ्लाइट है ये लेमो फ्लेहर्टी ने लिखा है. ब्लैक एरोप्लेन इट हैज़ बीन रिटन बाय फेडरिक फॉर्सेथ. नेक्स्ट चैप्टर वी हैव फ्रॉम द डायरी ऑफ एन फ्रैंक. डायरी का नाम क्या होता है, द डायरी ऑफ ए यंग गर्ल करके ऐसे. इसमें कैरेक्टर्स हैं मार्गोट फ्रैंक, ओटो फ्रैंक एडिथ फ्रैंक, ये इनकी अपनी फैमिली है. और किसके द्वारा, ये फ्रॉम द डायरी ऑफ एन फ्रैंक बाय एन फ्रैंक करके ही है ये. अब इसके अलावा नेक्स्ट चैप्टर जो है 100 ड्रेसेस से रिलेटेड है. दी 100 ड्रेसेस पार्ट 1 पार्ट 2 हैं इसमें. और लिखा किसके द्वारा गया है, एल्विसर स्टर के द्वारा लिखा गया है. कैरेक्टर्स इन विच वांडा पेट्रॉन्स की, पैगी एंड मैडी. वांडा पेट्रॉन्स की है. अभी 100 ड्रेसेस होती नहीं है, इनकी पेंटिंग्स बनाई होती हैं इनके द्वारा, वांडा पेट्रॉन्स के द्वारा. तो नेक्स्ट चैप्टर आप देख सकते हैं ग्लिम्सेज ऑफ इंडिया. इंडिया की जो ग्लिम्सेज हैं, झलके हैं. बेकर फ्रॉम गोवा बाय लूसियो रॉड्रिक्स. कुर्ग फ्रॉम कुर्ग बाय लोकेस एब्रॉल. और इसमें 3 चैप्टर्स हैं, 3 पार्ट्स हैं इसके. टी फ्रॉम आसाम बाय अरूप कुमार दत्ता. इन विच करेक्टर्स प्रांजल राजवीर एंड प्रांजल्स फादर, ये करेक्टर्स हैं इसमें. मिजबिल द ऑटर गेविन मैक्सवेल ने लिखा है. नेक्स्ट चैप्टर यहाँ पे मैडम राइट्स बाय द
मैडम राइड्स द बस करके बाय बल्ली कालन, बल्ली करके इसमें जो राइड करती है बस से। नेक्स्ट चैप्टर है द सर्वन एट बनारस, स्टोरी बाय गौतम बुद्ध यहाँ पे दिया है हमें। और इसमें जो किसा गौतमी से रिलेटेड है, उनका बेटा जो है मर जाता है तो वो उसको पुनर्जीवित करने की मांग करती है, यानी कि बाद में ऐसी जब वो उनके लिए कुछ दवा या अपने बेटे को ज़िंदा करने की सोचती हैं तो कोई उनको गौतम बुद्ध के पास भेजते हैं। गौतम बुद्ध कहते हैं कि आपको कोई एक ऐसे परिवार से एक फिस्ट जो है मुट्ठी अनाज के लिए बोलते हैं, तो आपको ऐसे परिवार से लाना है जिस परिवार ने अपना कोई भी रिलेटिव न खोया हो। तो जब किसा गौतमी निकलती हैं इसकी तलाश में तो ऐसा उनको कोई ऐसा परिवार नहीं मिलता है जिस परिवार ने अपना कोई सदस्य न खोया हो। तो लास्ट में उनको रियलाइज़ हो जाता है कि डेथ जो है एक ना एक दिन निश्चित है कहीं ना कहीं। तो नेक्स्ट चैप्टर यहाँ पे है द प्रपोजल बाय एंटन चेकोव के द्वारा लिखा गया है। ये प्रपोजल वेडिंग प्रपोजल होता है, इन विच वी हैव थ्री कैरेक्टर्स, लोंगोव, चुबुकोव एंड नातल्या। और इसमें पहले मिडोज के बारे में लड़ते हैं जैसे वेडिंग प्रपोजल लेके गया होता है, लेकिन यहाँ पे केस कुछ दूसरा ही हो जाता है। पहले मिडोज पे लड़ने लग जाते हैं, फिर उसके बाद डॉग्स के ऊपर। तो ये थे जो मेन मेन चैप्टर्स थे। इसके अलावा पोइट्री सेक्शन भी था। पोइट्री सेक्शन में यहाँ पे इसको हम पोइट्री सेक्शन इसमें ऐड करना भूल गए थे, तो थोड़ा सा मैं उसके बारे में ऐसे ही बता देता हूँ। मेरे पास अभी यहाँ पे नोट्स में हैं। पोइट्री सेक्शन में था डस्ट ऑफ स्नो करके। डस्ट ऑफ स्नो रॉबर्ट फ्रॉस्ट ने लिखा है, अमेरिकन पोइट हैं, पोइट ऑफ टेरर के नाम से भी जाने जाते हैं। क्लास 9th में भी इनकी द रोड नॉट टेकन करके। इसके अलावा फायर एंड आइस करके भी है रॉबर्ट फ्रॉस्ट की 2 पोएम्स हैं यहाँ पे, फायर एंड आइस और डस्ट ऑफ स्नो। इसके अलावा टाइगर इन द जू करके है, लेसनी नॉरिस ने लिखा है इसको। टाइगर इन द जू लेसनी नॉरिस ने लिखा है, ठीक है। नेक्स्ट है हाउ टू टेल वाइल्ड एनिमल्स करके है, हाउ टू टेल वाइल्ड एनिमल्स बाय कैरोलिन वेल्स ने लिखा है। हाउ टू टेल वाइल्ड एनिमल्स कैरोलिन वेल्स ने लिखा है, ठीक है। नेक्स्ट चैप्टर है द बॉल पोएम करके है, जॉन वेरीमैन ने लिखा होता है। बॉल पोएम में वो यही थीम रहती है इसकी कि बॉल एक बार जैसे खो जाती है तो वो ये बॉल लाके वापस दोबारा नहीं देना चाहते हैं उसको, ताकि बच्चा उस चीज़ को समझ पाए कि कोई भी चीज़ अगर खो देता है तो इतनी आसानी से वो चीज़ प्राप्त नहीं की जा सकती। अगर बात करें ह्यूमन लाइफ की, अगर एक बार खो दी तो मतलब कहने का मतलब है उसको वापस प्राप्त नहीं किया जा सकता। तो ये मैसेज इसके थ्रू ये देना चाहते हैं जॉन बैरीमैन करके। अमांडा है बाय रॉबिन क्लिन ने लिखा है, अमांडा ऑर्फन करके। अब इसमें क्वेश्चन ये बनता है कि अमांडा ऑर्फन थी या नहीं थी करके, इससे रिलेटेड आपने ये पोएम पढ़ी होगी, अपने आप को ऑर्फन बोलती है। एनिमल्स बाय वॉल्ट विटमैन, जो कि फादर ऑफ फ्री वर्स के नाम से भी जाने जाते हैं, इनके बारे में हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। लीव्स ऑफ ग्रास वगैरह इन्होंने लिखी हैं, सॉन्ग ऑफ माई सेल्फ। नेक्स्ट अगर बात करें तो द ट्रीज बाय एड्रेन रिच ने लिखी है, द ट्रीज करके लिखा है, एड्रेन रिच ने लिखी है पोएम। फॉग लिखा है कार्ल सैंडबर्ग ने, बिल्ली के पैरों से तुलना की जाती है, आप इस पोएम को पढ़ सकते हैं जहाँ तक मेरे को याद है, फॉग बाय कार्ल सैंडबर्ग। नेक्स्ट पोएम है यहाँ पे 10th नंबर पे, द टेल ऑफ कस्टर्ड द ड्रैगन, द टेल ऑफ कस्टर्ड द ड्रैगन। तो इसमें अलग अलग करेक्टर्स होते हैं, इंक ब्लिंक ऐसे करके। तो द टेल ऑफ कस्टर्ड द ड्रैगन बाय ऑगडन नेस ने लिखा है इसको, ऑगडन नेस ने इसके पोएट हैं। लास्ट यहाँ पे पोम जो है फॉर एन ग्रेगरी बाय विलियम बटलर रीड्स ने लिखा है। विलियम बटलर रीड्स जो कि आप सभी लोग जानते हैं, 1923 में इनको नोबेल प्राइज मिला था, आयरिश हैं ये। और इसके अलावा द सेकेंड कमिंग भी इन्होंने लिखा है। तो इतना काफ़ी है फ्रेंड्स, मिलते हैं अगली वीडियो में। और कम से कम इस वीडियो का टारगेट एटलीस्ट 100 लाइक्स का तो होना ही चाहिए, और 50 शेयर्स अगर आप कर देते हैं तो बड़ी मेहरबानी होगी, और जिससे कि आगे आने वाली वीडियोस के माध्यम से हम आपको और बेहतर जानकारी यहाँ पे प्रोवाइड कर सकें। थैंक यू सो मच फ्रेंड्स, मिलते हैं अगली वीडियो।